ये ब्यूटीफुल परिंदे चेक करें यार, जानवर तो ये है खूबसूरत। कभी कभी बाहर निकला करो यार, ज़िंदगी हर किसी की कठिन होती है, लेकिन इंजॉय भी साथ साथ करना चाहिए इंसान को। बस यही चीज़ें, ये मगरब होगी, बस आगे बढ़ते हैं। सॉरी ज़्यादा नहीं दिखा पाया क्योंकि मगरब हो रही है। सब बंदे और बुढ़िया सब लोग घर को रवानगी दे रहे हैं, अख्तियार कर रहे हैं। बस मैं भी थोड़ा टचअप दे रहा हूँ। ये एक और पिंजरा है, ब्लैक शोल्डर मोर का। अबे यार हाँ, ब्लैक शोल्डर मोर है। और इसके चेक कर लो क्या है ये, फेरी हुआ ना। ये चीज़ मेरे से ये ब्यूटीफुल ब्यूटी, दैट्स इज कॉल्ड ब्यूटी। वी नीड समवन टेल यार। चल रहे हैं अब, बहुत घूम लिया फिर लिया, बहुत ज़्यादा देर हो गई है, बस इसी वजह से मैं जा रहा हूँ। मगरब हो गई है क्योंकि ये चेक कर लें, कोई ही रह चुका है। अगर हो सके तो मतलब फैमिली फिर तो रही है, मैं अगर हो सके तो सामने वाले पिंजरे को एक्सप्लोर कर लो थोड़ा सा। एक न्यू वीडियो में आपके साथ मुलाकात होगी, इसका पार्ट 2, तो वो मत देखिए, जो देखने के लायक नहीं है। दुआ कर रहा हूँ।